जी तो दोस्तों, इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि कैसे एक फैमिली में एक पालतू कुत्ते की मौत के बाद उसकी याद में एक कारपेंटर को हायर किया और उससे कहा जी कि हमें बिल्कुल हमारे कुत्ते की तरह जैसा एक स्टैचू बना के दो। तो उसने बड़ी मेहनत से अपनी मशीनों को इस्तेमाल करते हुए एक कुत्ते का मुजस्मा बनाया और उसके बाद उसको फाइन ट्यून किया छोटी छोटी मशीनों की मदद से। उसके बाद उसके ऊपर पेंट किया और अब वो कुत्ता बिल्कुल असली कुत्ते की तरह नज़र आ रहा है और लगता है ऐसे कि जैसे अभी वो दुम हिला के अपने मालिक को सलाम करेगा। तो ये उस स्टैचू बनाने वाले की महारत का मुंह बोलता सबूत है।